सारी हुकूमत से कह दो, ये अज़म किया है हम सब ने, जो हक के मुकाबिल आएगा हम उसको मिटाकर दम लेंगे। हम एक खुदा के कायल है, पिंदार के हर पुत तोड़ देंगे। हम हक के निशान हैं दुनिया में, बातिल को मिटाकर दम लेंगे। जो सीने दुश्मन चाट करे, बातिल को मिटाकर खाक करे, ये रोज का किस्सा पाक करे, वो ज़ुल्म लगाकर दम लेंगे।